हाय गाइस, इट्स आरिफ मेशर और आज आपके सामने आ गया मैं अपना नया ट्यूटोरियल लेके। सो गाइस, आज का मेरा नया ट्यूटोरियल है 360 किक का। ये ताइक्वांडो में काम आती है, इसको टोर्नेडो किक भी कहते हैं। काफ़ी आसान सीखने में। सो लेट्स गेट स्टार्ट। गाइस, इस किक को पहले आपको सीखने के लिए क्या आना चाहिए, आपको टर्निंग किक आनी चाहिए। मैंने टर्निंग किक का ट्यूटोरियल बनाया, आप वो चेक कर सकते हैं। वो काफ़ी इतनी हार्ड किक नहीं है, लेकिन इसमें काफ़ी यूज़ है उसका। तो गाइस, सबसे पहले इसकी बात करते हैं स्टेप्स की। तो पहले आपको क्या करना है, कुछ अपनी इस पोजीशन पे आ जाए, मतलब ऐसी पोजीशन पे आए कि ट्रैवल भी कर ले और आपकी किक भी पड़ जाए। इसमें ट्रैवल बहुत ज़रूरी है। अगर आप परफेक्शन ला सकते हैं तो आप खड़े होकर मार सकते हैं, पर आपको पहले ट्रैवलिंग मारनी चाहिए। तो क्या करना है पहले आपको कि कुछ ऐसे हाथों से वाइंड अप करके इस तरफ से बॉडी को अपनी घुमा करके अपने इतने हिस्से को ऐसे ऊपर की तरफ उठाएंगे। एक बार बता देता हूँ, आग अपनी जितनी किक वाली उठाएंगे, जितनी भी ऊँची उठाएंगे, उतनी इस किक में हाइट पड़ेगी, क्योंकि इसी किक से आपको अपनी किक मारनी होती है, अटेम्प्ट करनी होती है। तो क्या करना है, ऐसे घूम कर ये पैर कुछ ऐसे करके, फिर उसके बाद इस पैर को टर्निंग किक के हिसाब से ले जाकर लैंड कर दें। एक बात और, मैंने आपको एक चीज़ नहीं बताई कि इसमें स्विच भी एक चीज़ होती है। स्विच क्या है कि आपको स्टेप्स के बीच में ये दोनों पैर स्विच करने होते हैं। जैसे कि आप ये खड़े हैं, ठीक है, फिर उसके बाद आप ये घूमें, ये पैर स्विच किया, ये किक, कुछ ऐसे करके आपको अपनी किक अटेम्प्ट करनी होती है। तो गाइस, तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि इसमें आपको किक कब खोलनी है। तो देखिए, आप जब इस तरफ रहते हैं, आपकी बॉडी घूमती है, तो इससे यहाँ से आपको टारगेट देखना है। उसके बाद ये आपका पैर फोल्ड रहता है, फिर उसके बाद इस पैर से आप जंप दे थोड़ी सी, उसके बाद अपनी किक इसको स्विच करके अपनी किक को यहाँ तक लाए, उसके बाद खोल दे। अगर आपकी किक सक्सेसफुली अटेम्प्ट होती तो समझ लीजिए आपकी किक सही टाइम पे खोला। अगर नहीं खोलती तो कोई टेंशन नहीं है, आ जाएगी। गाइस, इसमें सबसे मेन चीज़ मैंने आपको बताया था कि इसमें ट्रैवल करना है। ट्रैवल कैसे करना है आपको, कि आपको जितने लॉन्ग आप अपने स्टेप रखेंगे उतना ज़्यादा आप ट्रैवल कर पाएंगे। फिलहाल तो आप ट्रैवल उतना करें जितने हिसाब से आपके टारगेट हो। उसके बाद अपने पैर को घुमा के स्विच करके किक मारनी है। बस अपने टारगेट के हिसाब से ट्रैवल करना है, उससे ज़्यादा ना उससे कम। गाइस, आपको अपनी किक में पावर कैसे लानी है तो मैं बताता हूँ कि आप अपने जो किक है, किकिंग लेग है, उसको कुछ टर्निंग के हिसाब से ले जाके उसको जितना हो सके उतना टाइट कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे रखे रहें, वो किक खोले, टारगेट के आते ही हिट करे, आवाज़ अच्छी से अच्छी आएगी और ये काफ़ी अच्छी भी लगेगी। सो गाइस, ये था मेरा आज का ट्यूटोरियल 360 किक का ट्यूटोरियल। मैं आगे भी ट्यूटोरियल डालता रहूँगा। अगर ये आपको ट्यूटोरियल हेल्प करता तो प्लीज लाइक, शेयर एंड कमेंट एंड सब्सक्राइब माय चैनल। ऑलवेज डू योर बेस्ट।